चेंबूर से भक्ति पार्क के बीच मोनो रेल शाम 6:15 बजे के करीब तकनीकी खराबी के कारण बंद हो गई। यात्रियों को सुरक्षित बाहर निकालने के लिए मुंबई अग्निशमन दल ने रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू कर दिया है। मौके पर 3 स्नॉर्कल वाहन लगाए गए हैं और मेडिकल टीम भी रवाना की गई है। यात्रियों की सुविधा के लिए बेस्ट की 4 से 5 बसें भेजी गई हैं।